हेलो फ्रेंड, अगर आपकी गाड़ी भी स्पीड ब्रेकर या धचके में खड़खड़ाने की आवाज़ करती है तो ये वीडियो आपके लिए ही होने वाला है। तो वीडियो के एंड तक आप बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करिए। जैसे ही आपकी गाड़ी स्पीड ब्रेकर या ख़राब रोड पर चलती है तो आगे की साइड से उसमें खड़खड़ाने की आवाज़ आती है। अब इस केस में आप या तो उसके फ्रंट के जो हेडलाइट है उसको चेक करोगे, फ्रंट मडगार्ड को चेक करोगे, या फिर उसके साइड के जो कवर है उसको चेक करोगे। अगर यह सारी चीज़ें सब कुछ सही है तो बस आपको सिंपली टंकी के अंदर दो रबर लगे रहते हैं, उसको चेक करना है। तो सिंपली आपको टंकी को उठाकर देखना है। अगर यह थोड़ा भी हिल रहा है तो आपको बस यह रबर का पूरा सेट लेना है, जो कि होंडा के आपको शोरूम पर यह इजीली मिल जाएगा। जिस सेट को मैंने ख़रीदा था उसमें दो चीज़ें और भी एक्स्ट्रा आई थी जो कि मेरी गाड़ी में यूज़ नहीं हुआ था। तो मैंने यह रबर लोकल शॉप पर बहुत सर्च किया पर मुझे मिला नहीं। फिर मैंने होंडा के शोरूम से ही यह परचेज़ किया। पहले भी ये मेरी गाड़ी में प्रॉब्लम आ चुका है पर मैंने सर्विस सेंटर वालों को दिया था तो उन्होंने चेंज कर दिया था। पर मुझे इसका पता नहीं था कि ये जो खड़खड़ाने की आवाज़ टंकी के अंदर के रबर कटने से भी आती है। अगर आप खुद से ही इस रबर को रिप्लेस करना चाहते हैं तो सबसे पहले टैंक का पूरा पेट्रोल आप निकाल लें। फिर सीट जो आपका है उसको निकाल के आपको साइड के जो कवर है उसको भी निकालना है। फिर टैंक के जो साइड में कॉल लगे हुए हैं वो भी आपको निकालना है। फिर सारे पेट्रोल के पाइप उसमें निकालना है। एक अपना वाटर आउटलेट पाइप भी लगा रहता है, जैसे बरसात के टाइम पे जो टैंक के ऊपर जस्ट लगा रहता है उसको भी निकालना है। अंदर एक कनेक्टर रहेगा उसको भी आपको निकालना है। इस तरीके से इजीली वे में आप टैंक को बाहर निकाल सकते हैं। अगर आप खुद से यह कर रहे हैं तो थोड़ा सावधानीपूर्वक टैंक को निकालें। यह थोड़ा सा कठिन है पर आसानी से निकल जाता है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे ही टैंक निकलेगा सामने आपको रबर दिख जाएगा। दोनों साइड में रबर को आप इजीली रिप्लेस कर सकते हैं। बाकी प्रोसीजर वीडियो में दिखाया गया ही है तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। अगर आपकी बाइक और कहीं से भी आवाज़ करती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। उसके लिए भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा उसी के लिए। और अगर आपकी बाइक का पिछला टायर जैसे ही धचके में जाता है और उसमें से भी एक भम करके या धम करके ऐसा कुछ वॉइस आता है तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। उसका भी मैं वीडियो लेके आ जाऊंगा। मेरी बाइक में पहले प्रॉब्लम आता था, अभी भी आ रहा है, उसमें भी एक रिप्लेस होता है रबर, वो अभी रिप्लेस करवाया नहीं है मैंने। वो नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको कवर कर लूँगा, मुझे भी रिप्लेस करवाना है। इस तरह की अगर प्रॉब्लम आपको आ रही है तो अभी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, तो वो वीडियो भी मैं साथ में लेकर आ जाऊंगा।